हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल वंस अगेन। सो गाइस, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास 6 इंग्लिश ए पैक्ट विद द सन बुक का चैप्टर नंबर 1, अ टेल ऑफ टू बर्ड्स। सो विदाउट गेटिंग लेट, लेट अस गो टू द चैप्टर। ओके गाइस, एज वी नो कि हमारे चैप्टर का नाम है अ टेल ऑफ टू बर्ड्स। टेल का मतलब होता है कथा, कहानी। तो हम जो है कथा पढ़ने वाले हैं या फिर एक छोटी सी कहानी पढ़ने वाले हैं दो पक्षियों के बारे में। चैप्टर को पढ़ने से पहले चैप्टर के बारे में थोड़ा शॉर्ट व्यू हम ले लेते हैं कि हम चैप्टर में क्या पढ़ेंगे। अ मदर बर्ड एंड हर टू यंग वंस लिव्ड इन अ फॉरेस्ट। एक मम्मी पक्षी और उसके दो छोटे बच्चे या फिर नवजात शिशु। देखिए, यंग वंस का मतलब होता है नवजात शिशु। एक जंगल में रहते थे। द मदर वॉज किल्ड इन अ स्टॉर्म एंड द यंग बर्ड्स वर सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर। जो मदर थी वो मारी जाती है एक स्टॉर्म में। स्टॉर्म का मतलब होता है तूफान में। और जो छोटे बच्चे थे वो एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। ईच फाउंड अ डिफरेंट होम। और प्रत्येक को एक अलग घर मिलता है। मतलब दोनों ही बच्चों को अलग अलग घर मिलता है सेपरेट होने के बाद। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. एक बार क्या होता है कि एक पक्षी, एक मम्मी पक्षी और उसके दो छोटे बच्चे एक जंगल में रहते थे। They had a nest in a tall shady tree and there the mother bird took care of her little ones day and night. अब उनका जो घोंसला था वो एक बहुत लंबे से, शेडी का मतलब होता है छायादार, एक वृक्ष के ऊपर था। और जो मम्मी पक्षी थी वो क्या करती थी, अपने बच्चों का, अपने छोटे बच्चों का दिन और रात ख्याल रखती थी, ध्यान रखती थी। वन डे देयर वॉज अ बिग स्टॉर्म। एक दिन बहुत बड़ा तूफान आया। देयर वॉज थंडर, लाइटनिंग एंड रेन एंड द वाइंड ब्लू डाउन मैनी ट्रीज। और जो तूफान था वो क्या था, बहुत ही, एक तरह से हम कह सकते हैं बहुत ही भयानक था। बहुत ज़्यादा तेज हवाएं चल रही थी, बिजली जो है चमक रही थी, बारिश हो रही थी और हवा ने बहुत सारे पेड़ों को गिरा दिया था। ब्लू डाउन का मतलब होता है गिरा देना। आपको पता है कि जब बहुत तेज हवा चलती है तो जो पेड़ हैं वो तेज हवा के कारण गिर जाते हैं, टूट जाते हैं। द टाल ट्री इन विच द बर्ड्स लिव्ड ऑल्सो केम डाउन। अब वो लंबा सा पेड़ जिसके ऊपर बर्ड्स रहते थे वो भी क्या होता है, नीचे की तरफ गिर जाता है। अ बिग हैवी ब्रांच हिट द नेस्ट एंड किल्ड द बर्ड। एक बड़ी सी और बहुत भारी सी जो ब्रांच थी वो नेस्ट को हिट करती है या फिर नेस्ट पे जाके लगती है, जिसके कारण जो मदर बर्ड थी वो मर जाती है। फॉर्चुनेटली फॉर द बेबी बर्ड्स द स्ट्रॉन्ग वाइंड ब्लू देम अवे टू द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट। और भाग्यवश क्या हुआ था कि जो बेबी बर्ड्स थे, स्ट्रोंग वाइंड बहने के कारण, बहुत तेज हवा बह रही थी, वो उनको क्या करती है, उड़ा के ले जाती है जंगल के दूसरी तरफ। वन ऑफ देम केम डाउन नियर अ केव वेयर गैंग ऑफ रॉबर्स लिव्ड। उनमें से जो एक है वो एक केव के पास आके गिरता है जहाँ पे रोबर्स मतलब लुटेरों की गैंग रहती थी। केव का मतलब होता है गुफा, रोबर्स का मतलब होता है लुटेरे। The other landed outside a ऋषि's आश्रम a little distance away। और थोड़ी ही दूरी पे जो दूसरा है वो एक ऋषि के आश्रम के बाहर गिरता है। सो यहाँ पे पिक्चर में हम एक तरह से उस सिचुएशन को देख पा रहे हैं जब बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी, बहुत तेज़ हवाएं चल रही थी, लाइटनिंग हो रही थी। तो इस सब को मिला के हम इसे स्टॉर्म बुलाते हैं, तूफान बुलाते हैं। डेज पास्ट एंड द बेबी बर्ड्स बिकेम बिग बर्ड्स। अब दिन गुजरते गए और जो बेबी बर्ड्स थे वो बड़े पक्षी बन गए। वन डे द किंग ऑफ द कंट्री केम टू द फॉरेस्ट टू हंट। और एक दिन क्या होता है, जो कंट्री का किंग होता है वो आता है हंट करने के लिए फॉरेस्ट में। मतलब उस देश का जो राजा था वो जंगल में शिकार करने के लिए आता है। ही सा अ डियर, उसने एक हिरन देखा। एंड रोड आफ्टर इट, और इसके पीछे वो दौड़ने लगा। इट रैन डीप इन टू द फॉरेस्ट फॉलोड बाय द किंग। अब देखिए, ये जो डियर था, ये जो हिरन था, बहुत ज़्यादा तेज दौड़ता है और जंगल के अंदर चला जाता है और किंग उसको लगातार फॉलो करता है, उसका पीछा करता है। सून द किंग लॉस्ट हिज वे, और जल्दी ही राजा अपना रास्ता भटक गया। एंड डिड नॉट नो वेयर ही वॉज, और उसको पता ही नहीं चला
कि वो कहाँ पे है. He rode on for a long time till he came to the other side of the forest. वो लगातार जो है दौड़ रहा था या फिर पीछा कर रहा था हिरण का, और वो इसी वजह से जंगल के दूसरी तरफ आ गया. वेरी टायर्ड बाय नाउ, और अब वो बहुत ज़्यादा थक गया था. ही गोट ऑफ हिज हॉर्स एंड सेट डाउन अंडर अ ट्री दैट स्टूड नियर अ केव. अब बहुत ज़्यादा थक जाने के कारण, देखिए गोट ऑफ का मतलब होता है उतर जाना. वो उतर जाता है अपने घोड़े से, और एक पास में ही एक गुफा होती है. उस गुफा के पास एक पेड़ होता है, वो उसके नीचे बैठ जाता है. सडनली ही हर्ड अ वॉइस क्राई आउट, और अचानक ही उसे एक आवाज़ सुनाई देती है जो कि चिल्ला रही होती है. क्विक हरी अप, जल्दी करो जल्दी करो. देयर इज समवन अंडर द ट्री, देखो पेड़ के नीचे कोई आया है. कम एंड टेक हिज ज्वेल्स एंड हिज हॉर्स, आओ उसकी ज्वेलरी, उसके आभूषण और उसके घोड़े को ले लो. हरी, जल्दी करो, और एल्स ही विल स्लिप अवे, नहीं तो वो भाग जाएगा. द किंग वॉज अमेज्ड. अब जो राजा था वो बहुत ज़्यादा अमेज हो जाता है, हैरान हो जाता है. ही लुक्ड अप, उसने ऊपर देखा, एंड सा बिग ब्राउन बर्ड ऑन द ट्री अंडर विच ही वॉज सिटिंग. और वो ऊपर की जब उसने देखा तो उसने देखा एक बहुत बड़ा सा ब्राउन रंग का पक्षी था जो कि उसी पेड़ के ऊपर बैठा हुआ था. ही ऑल्सो हर्ड फेंट नॉइसेज इशूइंग फ्रॉम द केव. उसने कुछ फेंट नॉइसेज भी सुनी जो कि केव से आ रही थी, गुफा से आ रही थी. देखिए फेंट नॉइसेज का मतलब होता है हल्की हल्की धुंधली धुंधली आवाजें सुनाई देना. ही क्विकली गोट ऑन हिज हॉर्स एंड रोड अवे एज फास्ट एज ही कुड. वो जल्दी ही अपने घोड़े से उतरा, घोड़े के ऊपर चढ़ा. देखिए हमने दो वर्ड्स यहाँ पे देखे, गॉट ऑफ और गोट ऑन. गोट ऑफ का मतलब नीचे उतर जाना और गोट ऑन का मतलब चढ़ जाना. तो यहाँ पे हमें दो वर्ड्स के मीनिंग बहुत अच्छे से पता चल गए हैं और हम कभी कंफ्यूज आगे नहीं होंगे. तो देखिए वो गोट ऑन करता है अपने घोड़े के ऊपर, और जो है जितना तेजी से वो भाग सकता है उतना तेजी से वहां से भाग जाता है. Soon he came to a clearing which looked like an ashram. और जल्दी ही वो एक क्लियरिंग, एक बहुत ही साफ सुथरी जगह पे आता है जो कि एक आश्रम की तरह दिखाई दे रही थी. इट वॉज द ऋषिज आश्रम. ये ऋषि का आश्रम था. द किंग टाइड हिज हॉर्स टू अ ट्री एंड सेट डाउन इन इट्स शेड. अब जो राजा है, टाइड का मतलब बांध देना, बांध देता अपने घोड़े को एक पेड़ से और उसी के नीचे उसकी छाया में बैठ जाता है. सडनली ही हर्ड अ जेंटल वॉइस अनाउंस. और अचानक ही उसे एक बहुत ही विनम्र जो है आवाज़ सुनाई देती है. वेलकम टू द आश्रम. आश्रम में आपका स्वागत है सर, श्रीमान. प्लीज गो इनसाइड एंड रेस्ट. कृपया अंदर जाइए और रेस्ट कीजिए. द ऋषि विल बी बैक सून. ऋषि जल्दी ही वापस आएंगे. देर इज सम कोल्ड वाटर इन द पॉट. यहाँ कुछ पानी है ठंडा पॉट के अंदर, घड़े के अंदर. प्लीज मेक योर सेल्फ कंफर्टेबल. कृपया खुद को आराम दीजिए. द किंग लुक्ड अप. राजा ने फिर से ऊपर देखा एंड सा बिग ब्राउन बर्ड इन द ट्री. और उसने एक बहुत बड़ा सा ब्राउन रंग का पक्षी जो है पेड़ के ऊपर देखा. ही वॉज अमेज्ड. वो हैरान हो गया. दिस वन लुक्स लाइक द अदर बर्ड आउटसाइड द केव. ये तो बिल्कुल उसी बर्ड की तरह दिखाई दे रहा है जो कि उस गुफा के बाहर था. ही सेड टू हिमसेल्फ लाउडली. उसने जोर की आवाज में खुद से कहा. यू आर राइट सर, आंसर द बर्ड. अब बर्ड ने आंसर दिया, आप सही हो सर, आपने ठीक कहा. ही इज़ माई ब्रदर. वो मेरा भाई है. बट ही हैज़ मेड फ्रेंड्स विद रोबर्स. लेकिन उसने अपने दोस्त जो हैं रोबर्स, लुटेरों को बना लिया है. ही नाउ टॉक्स एज दे डू. और अब वो ऐसे ही बातें करता है जैसे वो करते हैं. ही डज नॉट टॉक टू मी एनी मोर. वो मुझसे अब कोई भी बात नहीं करता. जस्ट देन द ऋषि एंटर द आश्रम. और तभी क्या होता है कि जो ऋषि हैं वो आश्रम में आते हैं. वेलकम सर, ही सेड टू द किंग. अब जो ऋषि हैं उन्होंने राजा से कहा कि आपका आश्रम में स्वागत है सर. प्लीज़ कम इनसाइड. कृपया अंदर आइए एंड मेक योर सेल्फ एट होम. और खुद को आराम दीजिए. यू लुक टायर्ड. आप बहुत ही थके हुए लग रहे हैं. रेस्ट फॉर अ वाइल. थोड़ी देर रेस्ट कीजिए, आराम कीजिए. देन यू कैन शेयर माई फूड. उसके बाद जो है हम भोजन करेंगे. द किंग टोल्ड द ऋषि द स्टोरी ऑफ द टू बर्ड्स एंड हाउ ईच had behaved so differently, now they look so alike. अब जो
किंग से जो ऋषि हैं वो सारी कहानी बताते हैं उन दो बर्ड्स के बारे में कि किस तरह से वो एक दूसरे से अलग बिहेव करते हैं, और जिसमें वो दिखते तो एक जैसे हैं, लुक्ड सो अलाइक का मतलब है वो दिखते बिल्कुल एक जैसे हैं, लेकिन उनका जो बिहेवियर है वो डिफरेंट है। द फॉरेस्ट इज़ फुल ऑफ सरप्राइजेज। अभी जो जंगल है ये हैरानियों से भरा हुआ है, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी हैरानी भरी। ही सैड, उसने कहा। द होली मैन स्माइल्ड। अब जो पवित्र आदमी है वो मुस्कुराया और बोला, आफ्टर ऑल वन इज नोन बाय द कंपनी वन कीप्स। अब जो ऋषि हैं वो क्या कहते हैं, चाहे जो भी हो, लेकिन कोई भी व्यक्ति या फिर कोई भी जो है उसकी कंपनी के हिसाब से जाना जाता है, जिस संगत में वो रहता है उसी के अकॉर्डिंग उसको जाना जाता है। दैट बर्ड हैज ऑलवेज हर्ड द टॉक ऑफ रॉबर्स। उस पक्षी ने हमेशा रॉबर्स की बात सुनी। ही इमिटेट्स देम, वो उनकी नकल करता है, एंड टॉक्स अबाउट रॉबिंग पीपल, और इसीलिए लोगों को लूटने की बात करता है। दिस वन हैज़ रिपीटेड वॉट ही हैज़ ऑलवेज हर्ड, और ये जो है हमेशा उसी बात को रिपीट करता है जो ये हमेशा सुनता है। ही वेलकम्स पीपल टू द आश्रम, ये लोगों का स्वागत करता है आश्रम में। नाउ कम इनसाइड एंड रेस्ट, अब अंदर आइए और आराम कीजिए। आई विल टेल यू मोर अबाउट दिस प्लेस एंड दीज बर्ड्स, अब मैं आपको इस जगह के बारे में और इन बर्ड्स के बारे में और भी बताता हूँ। सो गाइज, यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर चैप्टर से रिलेटेड आपकी कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको अगर चैप्टर समझ आया है, वीडियो पसंद आया, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके बाद इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज मैं आपके लिए लेके आऊँगी बहुत जल्दी। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।